गाइस वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। सो भाई आज ब्लॉग रे आपण मैंने देख सारी कौ सेटअप अच्छी। सो आज अच्छे आपंकर बी हाईटेक डीजे सेटअप आउ जेहेतु नुआ सेटअप आसी सो आगुरी जो 400 सेटअप एवं आइचर कन्वर्ट होती आइचर बाटा जोटा आप कहते तो कन्वर्ट हो। सो भाई एबे जो सेटअप आसे बहुत सारा शार्पी रोचे स्टैंड एक्सेस रोचे मैंने जोटा कि आम नुआ मॉडल गोटे सी यूनिक मॉडल स्टाइल कर बहुत बढ़िया देखा बाकी गाड़ी पूजा भी होता रिसेंट। सो आप वीडियो देखते किंतु ये जो आम ये वीडियो अभिषेक भाई निजे पठाई वीडियो आउ भाई थैंक यू भाई। एंड वीडियो पकेबा आगुरी मुझे कहना चाहूँगी कि जो मैंने भी होम टूर कराया चाहते डीजे सो आम मैंने पर्सनाली कंटाक्ट कराया चाहते तो इंस्टाग्राम अच्छी आप डीएम करें इंस्टाग्राम आउ जदि आप चाहते कि आप सेटअप टूर करने से भी करें सो आपको आम कंटाक्ट करने तो इंस्टाग्राम अच्छी आप सहित आ सो आप देखो बी हाईटेक विथ गोटे प्रोग्राम वीडियो भी अच्छे नाइट प्रोग्राम देखो एंजॉय करूँ लाइक सब्सक्राइब कर देवे।